आप जाली की छेद में से लीजिएगा तो पूरा आएगा, जाली नहीं आएगी। तो अच्छा अच्छा छेद दीजिए ना, जाली का पूरा नहीं आएगा। अरे यार बाहर से ले लो। इसने लग कर दिया तुमने मेरे को। चलो वो चिपका चिपका हाँ, चिपका वो है। चिपकाना अंदर चिपका दिया ले। और देख कैमरे पे चिपका दिया। यार सारे एंगल सारे पड़े हैं। हाँ चलो ना, और पीछे जाओ तुम। थोड़ा सा पकड़। तुम पीछे जाओ ना, सब आ गए। लो वो भी आ गया, इसका नाम भी आ गया। आ गया हाँ आ गया। हाँ, अब उसको ज्यादा पप्पी उप्पी ना दो तुम, नहीं नहीं मैं कुछ नहीं कर रहा। काट लेगा। मैं कुछ नहीं कर रहा। ये अंकल ये लाल वाला क्यों काट रहा है मुझे? काट नहीं रहा है, खुजली कर रहा है, खेल रहा है, ज्यादा डरो मत। भैया उसका वीडियो बना लो जल्दी से इसको। हाँ हैं? ये काट रहा है मुझे, ये लाल वाला काट रहा है। काट नहीं रहा, काट नहीं रहा है जी। नहीं नहीं यार तब मैं समझ रहा हूँ काट रहा चोट लग रहा होगा ना उसको। है। नहीं बाइट कर रहा है बिल्कुल। ये क्या क्या ये सब क्या है? तू बदतमीजी कर रही हो। अब उनके घर में दो आ गए तुम्हारे ऊपर, सब सोच रहे हैं कुछ खास है क्या, कुछ खास है क्या। हेलो। टी शर्ट पहना आपने, हाँ ऐसे कलर इनको बहुत अट्रैक्ट करते हैं। हाँ। नीला, गुलाबी, लाल, ये सब बहुत अट्रैक्ट करते हैं पर्स को। ए कुत्ते चलो सीमा देखे तो पागल हो जाएगी पक्का। नहीं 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 फट जाएगी बेवकूफ। सॉरी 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 सॉरी। ये और ये और बटन ढूंढ रहा है। ला बड़ा ला। नहीं नहीं देगा। अरे यार कितना मजा आ रहा है, मैं क्या बताऊं। बटन ले लिया वो देगा। और दे दो जी। अरे इसके सब कुर्बान है। ये बताओ इससे बढ़कर है क्या? ओए नहीं, अब ऐसे डांटोगे तो काट लेगा। मैं कुछ नहीं कह रहा। इस कर रहा आपको। अंकल बाइट कर रहा है कान पे। हाँ तो उसकी चोंच ही ऐसी है तो क्या करेगा वो। अगर बाइट करता तब तक तुम्हें नोच डालता वो। हाँ। सबसे प्यारा पक्षी ये है मुझे लग रहा। हेलो हेलो हेलो। आपने क्या दिला दिया? अंकल जी इसका बताओ तुमने सैर लिया था। हाँ, कोई बात नहीं मुझे मत बोले। हाँ अंकल क्या है? 4.5 लाख पड़ेगा इसका लड़का। अंकल जी मेरा देखो, मेरा जो 2.5 लाख है। सुन तो लीजिए, मेरी औकात 2.5 लाख की, बस उसके अंदर बताइए जो कुछ भी आ सकता है। ऑटो ले लो। सही बात है। इतने बाल नहीं है। तो नहीं करे तेल वेल सर में होगा मेरे से कुछ। हाँ उसको डांट रहा है, तुम मत छुओ, तुम बाल मत छुओ, हम ही को छूने दो, हम ही को छूने लाल वाले को नहीं छूने दे रहा है। ओए कान में से निकाल रहा है। अंकल मैं क्या बताऊं, मुझे बता दो क्या सही बता दो कितने का पड़ जाएगा यार। ये ब्लू गोल्ड दे दो, इसे दे दो। मैं तो इसको नहीं मांग रहा हूँ, मैं आप समझ लीजिए। मेरे कहने का मतलब ये है कि मैं आपसे ये तो मांगूंगा। डबल फ्री हो रहा हूँ। देखिए अगर जी मेरे मैंने आपको अपनी औकात तो बता दी। डबल का सुझाव इनको ना उसमें दीजिए। शीशे में अब हो गया कि दिन भर यही करते दिन रहेंगे। भर इसी में। नहीं जाओ एक काम करो। अब बस करो चलो।